वाह दोस्तों, देखो कितना अच्छा। हमारे पास एक अनबॉक्सिंग करने वाले हैं हम लोग। बहुत सारे खिलौना दिखाने वाले हैं। याहू! ये देखो दोस्तों, कितने अच्छे खिलौना है हमारे पास, बहुत सारे। तो चलो देखते हैं दोस्तों, ये कौन सा खिलौना है। वाह! ये देखो दोस्तों, बहुत ही अच्छा है ये वाला खिलौना। वाह! चलो इसको यहाँ पर रख देते हैं। ये देखो दोस्तों, एक प्लास्टिक बॉडी का एक टॉय है हमारे पास। ये है बहुत ही अच्छा, एक प्यारा सा कार है। ये देखो दोस्तों, ये है एक एनिमेशन कार। वाह! बहुत ही अच्छा है ये वाला कार। ये है प्लास्टिक बॉडी का खिलौना। और ये है हमारे पास एक कैटफिश। हो, ये देखो दोस्तों। वाह! ये देखो दोस्तों, कुछ भी नहीं हो रहा है इस कैटफिश को। जैसे चाहो वैसे कर सकते हो। वाह! ये देखो दोस्तों, कुछ भी नहीं हुआ। कैटफिश बहुत ही अच्छा है। और ये भी एक प्लास्टिक का कैटफिश है। ये देखो, वाह! जैसे चाहे वैसे कर सकते हैं। तो चलो इसको यहाँ पर रख देते हैं। और ये देखो दोस्तों, एक प्यारा सा येलो कलर का एक बहुत ही अच्छा सुंदर सा एक खिलौना। ये है हमारा छोटा सा शार्क। तो चलो इसको यहाँ पर रख देते हैं। और एक है हमारे पास ब्लू कलर का शार्क। वाह! बहुत ही अच्छा है ये वाला भी शार्क। ये देखो दोस्तों, और एक शार्क है हमारे पास। ये देखो, पिंक कलर का शार्क है। वाह! बहुत ही अच्छा है। चलो इसको भी यहाँ पर रख देते हैं। और ये देखो दोस्तों, और एक खिलौना। चलो इसको यहाँ पर रख देते हैं। और एक खिलौना है। ये देखो दोस्तों, छोटा सा प्यारा सा बेबी है। वाह! बहुत ही अच्छा है। चलो इसको यहाँ पर रख देते हैं। और ये देखो दोस्तों, और एक खिलौना। वाह! ये भी बहुत ही अच्छा खिलौना है। चलो इसको यहाँ पर रख देते हैं। और ये देखो दोस्तों, वाह! कितना अच्छा है ये वाला खिलौना। वाह! ये देखो दोस्तों, वाह! बहुत ही अच्छा है। चलो इसको यहाँ पर रख देते हैं। और ये देखो दोस्तों, एक बहुत ही अच्छा लेडी है हमारे पास। ये तो बहुत ही अच्छा एक लड़की। वाह! कितना सुंदर है इसका। वाह! चलो ये देखो दोस्तों, और एक खिलौना। हमारे पास यहाँ पर एक अलमारी है कपड़े रखने के लिए। देखो कितना अच्छे का अलमारी। ये भी बहुत ही अच्छे प्लास्टिक का अलमारी है। और यहाँ पर बहुत सारे चीज़ है खाना बनाने के लिए। ये देखो, एक चम्मच, एक चाकू है। बहुत सारे खिलौना है यहाँ पर, देखा आपने।